Good morning, everyone. In the last class, we solved up to the question number 5. With what we see, we had cis form. What we had? We had cis form and we go for the syn addition. H2PT, what it gives? Syn addition. And what we get? We get the meso form. Okay, now come to the question number 6. Here we see, this is the trans form. And we have syn addition. I can write here that is syn addition. Okay, now we will proceed. तो आप लोगों को बताया था क्या करने हैं, हम सबसे पहले इस वाले को इस फॉर्म में लिख लेते हैं. क्या थोड़ा इस फॉर्म में बस लिखने के लिए लिखा है, मॉलिक्यूल्स इस तरह से एग्जिस्ट नहीं कर रहा, हमने बस आसानी से सॉल्व करने के लिए इस वाले फॉर्म को कुछ इस तरीके से लिख रहा हूँ. तो इसमें कोई चेंजेस नहीं आने चाहिए, मीन्स ये ट्रांसफॉर्म है तो यहाँ भी ये ट्रांस ही दिखना चाहिए आपको. तो ट्रांसफॉर्म के लिए हमने क्या बोला, यहाँ पे CH3 और PH सेम साइड है ना, तो वी पुटिंग PH एंड CH3 सेम साइड. नाउ वी विल हैव PH हियर एंड वी विल हैव CH3 हियर. नाउ वी विल गो फॉर सिन एडिशन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सिन एडिशन, मीन्स बोथ द H विल attack on this carbon from the same side. Is it okay? Yeah. If it's attacking from same side, now again we have two condition. In the first condition, both will attach from this side, and in another condition, both will attach from this side. Now we'll see the product. What will be the product? Now, if it attack from this side, now the product will be H will be available here and H will be available here and CH3 will be here and PH will be here and here we have PH and here we will have CH3. Now, if it will attack from this side, then what will we get? We'll get the feature projection like this. H, PH, this PH will go to this side and this CH3 will go to this side. And one CH will be here and one PH will be here. These two will be the product. Now we have to compare whether these two are same or different. Now compare whether these two are same or different. Now, if we go for the comparison, what can we do? We can take the same group on the vertical line. That will be easier for comparison. Now, if we rotate or except this one, we can directly compare R and S form. दोनों ही तरीके से कर सकते हो आप. इसको भी रोटेट करके कन्वर्जन इस टाइप से कर सकते हैं कि मैंने क्या किया, CH3 को यहीं पर रखा, we will have PH here and H here and we are rotating these three. We are fixed this one and we will rotate these three groups. Now CH3 will be here and PH will come here and H will be here. Same thing we can do here. Now what will we get? If we do this one, CH3 will be here and H, now PH, and we can see CH3 should be here, then CH3, when CH3 come here, then PH will be here and H will be here. Now see, these two are the mirror image of each other. Can we superimpose these two one? These two? We cannot superimpose these two. It means this one or this one are enantiomer. These two will be enantiomer. Is it okay? We can also correct directly by R and S. If we go for R and S, we can see the fourth group is in the horizontal line. Now, this one will be the first. This group will be the first.
and this will be the second and this will be the third. Now we rotate it, that is clockwise rotation. It should be R, but H is in horizontal line, so it will be S. Now come to the this one first group, second and third, it's also clockwise R, H in horizontal, then it will be S. Now if we come here, first second and third, this is anti-clockwise, S, H is available in horizontal line. So what it will be? It will be R. So similarly, it will be R. S, R means, what is the pair? S and S and R and R. So S changes to R. So these two will be enantiomer. Is it okay? Okay. Now, what can we see? We get two product from the six. We get two product and both are enantiomer of each other. Since it is enantiomer of each other, then we can say the solution will be the racemic mixture. हो गया या नहीं? सॉल्यूशन क्या होगा हमारा? रेसमिक मिक्सचर होगा. करेक्ट है यहां तक? समझा चीजों को? क्या बताया कि अगर ट्रांसफॉर्म है तो ट्रांसफॉर्म में हमने सिन एडिशन किया तो प्रोडक्ट क्या मिला है हमें? वी गेट रेसमिक मिक्सचर. नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 7th. Okay. Now see, okay, in the question number 7. So aapki baar dekho, in this time the alkene is unsymmetrical. सिमेट्रिकल अल्कीन नहीं है. सिमेट्रिकल अल्कीन कैस क्या था? जैसे पीछे वाला था हमारे पास CH3 देन कार्बन, सॉरी दिस विल लाइक दिस सी एंड CH3 डबल बॉन्ड CH3 एंड PH. तो क्या था कि ये इसके अबाउट सिमेट्रिकल था, बट इन दिस कंडीशन सिमेट्रिकल मतलब टर्मिनल क्या थे? सेम थे, बट नाउ टर्मिनल्स आर डिफरेंट. अब की बार तो देखो टर्मिनल क्या है हमारा. नाउ टर्मिनल कार्बन टर्मिनल ग्रुप्स आर डिफरेंट. वी हैव फिनाइल एंड मिथाइल एंड इथाइल एंड मिथाइल. तो अब की बार जो हमारा मॉलिक्यूल्स है दैट इज अनसिमेट्रिकल. क्या है ये? अनसिमेट्रिकल है. इसके पहले जो दो सवाल थे, इसके पहले के जो दोनों ही सवाल थे दैट इज ऑल्सो सिमेट्रिकल, और इसके पीछे वाला वो भी क्या है? सिमेट्रिकल. सिमेट्रिकल में सिस एंड ट्रांस. Now come to the unsymmetrical part. तब देखो unsymmetrical में क्या होगा. तो same जिस तरीके से हमने previous सवाल किया है, same तरीके से हम ये भी सवाल करेंगे. Now we'll have double bond between carbon. Now I'm putting the pH in the vertical line. We'll put CH3. आप pH भी रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, किसी को भी रखो. CH3 and again we are putting CH3. Now here we have pH and here we will have C2H5. Now again hydrogen will attach from this side or this side. Now taking both the condition, and hydrogen is attaching from this side, and when it is attaching from this side, now if it is attaching from this side, then the product will be CH3 methyl hydrogen phenyl then ethyl then methyl. Now in this one the product will be CH3, H, PH, and C2H5 ethyl and CH3 methyl. Now we have to compare it again. I told you to compare directly by R and S configuration. Now if we will compare, then this group,
दिस वन विल बी द फर्स्ट, दिस वन विल बी द सेकेंड एंड दिस वन विल बी द थर्ड. दिस होल ग्रुप विल बी द सेकेंड ग्रुप. इज इट ओके? एंड दिस वन इज द फोर्थ. नाउ द फोर्थ ग्रुप इज अवेलेबल इन द हॉरिजॉन्टल लाइन. सो 1 2 3 क्लॉकवाइज. दिस इज 1 2 3 क्लॉकवाइज इट शुड बी आ, बट फोर्थ ग्रुप इज अवेलेबल इन हॉरिजॉन्टल लाइन, सो इट विल बी एस. नाउ इन दिस कंडीशन C2H5 and this. Now C carbon, this carbon is 6 and this is 6 again we will have 6 and 1, and here we will have 6 1 and 1. So this group will be now 4. This carbon I am considering 4. This carbon, so is carbon ke liye ye jo upper wala group hai, this is the group number 1, this is the group number 1, and this is the group number 2, and this is the group number 3. Now if we see, that is 1 2 3, that is clockwise, and H is available in horizontal line, so it will be S, since it should be clockwise na? It should be R, but H is available in horizontal line, so it will be S. Now come to this one, first, second and third, anti-clockwise S, H is in horizontal line, so it will be R. Now here again, this is the first, this is second, this is the third. Rotation, it should be anticlockwise S, but H is available in horizontal line, so it will again be R. Now the product have S, S and R and R. So we can say these two are enantiomer. These two are enantiomer. Is it okay? तो देखो ये जो सवाल है, पीछे वाले को देखा, पीछे वाले दो कंडीशन को देखा. तो पीछे वाले में हमने क्या देखा? सिमेट्रिकल एंड दिस इज अनसिमेट्रिकल. नाउ एट फर्स्ट नोट इट, नाउ सी फ्रॉम दीज टू क्वेश्चन वी कैन कंक्लूड दैट unsymmetrical alkene on syn addition. देखो हमने क्या बताया, unsymmetrical alkene था ये, क्या हो गया यहां पे syn, unsymmetrical alkene syn addition, और product क्या आया, that is racemic mixture. क्लियर है? क्योंकि दोनों ही फॉर्म क्या बन रहे हैं, इक्वल अमाउंट में बनेंगे, तो सॉल्यूशन क्या होगा, इट विल बी racemic mixture. तो अनसिमेट्रिकल अल्कीन ऑन सिन एडिशन विल गिव racemic mixture. एंड सिमेट्रिकल पार्ट में चलिए, सिमेट्रिकल में दो था, पहला क्या था, सिस फॉर्म. सिस ऑन सिन एडिशन विल गिव मीजो फॉर्म, वेयर ट्रांस ऑन सिन एडिशन विल गिव racemic mixture. इज इट ओके? समझा? क्या बताया कि अगर अनसिमेट्रिकल अल्कीन है और अनसिमेट्रिकल अल्कीन पे हम लोग सिन एडिशन कराते हैं, देन इट विल गिव racemic मिक्सचर, वेयर सिमेट्रिकल अल्कीन में सिस फॉर्म. सिस ऑन सिन एडिशन विल गिव मीजो, वेयर ट्रांस ऑन सिन एडिशन विल गिव racemic मिक्सचर. नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 8. नाउ क्वेश्चन नंबर 8, the question number 8, basically we have two pi bond and one equivalent. Kya hai hamare paas? Single equivalent of H2 molecules is available. Since we have single molecules of H2, it means only one pi bond will break, whether this one break or this one. Now which one will break will be decided by their stability. We know that the pi bond which will be more stable will have pi bond, not any molecules which is more stable will have less tendency to react, and the less stable molecules have
higher tendency to react. So if we see, this pi bond have 3 and 2, 5 hyperconjugation, where this pi bond have only 2 hyperconjugation. Since it have 2 hyperconjugation, so we can say this is less stable, than it is more reactive. Then which one will break? The one which is less stable. The one which is less stable will break. तो क्या होगा यहाँ पे एक H और यहाँ पे एक H attach हो जाएगा. Now come to the question number 9. Now we can see this have two hyperconjugation and this also have two hyperconjugation. If we see this one, it do not have any hyperconjugation. It means this is less stable. Is it correct? No. We can see here this pi bond and these pi bonds are involved in resonance. So these two are more stable as compared to this one. So which one will break? This one will break. Now the product will be this will these two pi bond will retain and this one will break and this one will break and we will have one hydrogen here and one hydrogen here. Now come to the question number 10. Now just tell me which one is more stable. Just tell me which one is more stable. If we see this pi bond have 3 hyperconjugation here, 2 hyperconjugation here and 2 hyperconjugation here, means it have total 7 hyperconjugation, and this one have 2 hyperconjugation and 2 hyperconjugation, means it have 4 hyperconjugation, and we have only one equivalent. So which one will break easily? The one which is less stable. Which one is less stable? This pi bond is less stable. So this pi bond will break and hydrogen will attach and this will retain. Now come to the question number 11. अब देखो, अभी तक तो हमने पाई बॉन्ड के बारे में पढ़ा. अभी आपको लास्ट लेक्चर में, नॉट लास्ट लेक्चर, लास्ट टू लास्ट लेक्चर आपको बताया था थ्री मेंबर रिंग. थ्री मेंबर रिंग्स आर अनस्टेबल बताया था. तो हमने ये भी बताया था कि थ्री मेंबर रिंग्स एच प्लस के प्रेजेंस में भी ब्रेक कर जाते हैं, एच टू एंड निकल के प्रेजेंस में ब्रेक कर जाते हैं. तो वही चीज हम यहाँ पढ़ रहे हैं आपकी बार. तो देखो ऐसा है कि जिस जनरली H2 nickel used to break the pi bond or multiple bond, but some ring can also participate in catalytic hydrogenation. Now these are the three member ring, 12 and 13. These are three member and four member, but the five member and six member do not participate because five member and six member are stable. You can see the three member have 6 degree angle, the bond angle is 6 degree, and the hybridization of this carbon is sp3, so it should be 109 degree and 28 minutes, but this angle is 60 degree. Now there is a big difference between these, so this molecules will have higher angular strain, and due to that angular strain this molecules will be unstable. Since the molecules is unstable, so it will easily participate and break their ring to remove their angular strain. So what will happen? It can break any one bond between any two carbon, and we will have a cyclopropane. Sorry, not cyclopropane, we will have open chain propane. Is it okay? तो क्या होगा, ये थ्री मेंबर के रिंग को ब्रेक करके उसको एक्सपैंड कर देगा. नाउ वी कैन सी थ्री एंड टू नंबर ऑफ हाइड्रोजन. वी हैव थ्री कार्बन, थ्री एंड थ्री सिक्स टू एट, एंड एट हाइड्रोजन. हियर वी हैव सिक्स, थ्री कार्बन एंड सिक्स हाइड्रोजन. नाउ सिमिलरली फोर मेंबर रिंग विल ऑल्सो ब्रेक, but the 5 member will not break, 6 member will not break. Why it will not break? Because in the 5 member bond angle is 108 degree and it should be 109. तो देखो कितना minute difference है. तो यहाँ पे angular strain क्या है, काफी कम है, इसलिए ये break नहीं करता, इसके साथ ये react नहीं कर पाता. 6 member भी क्या होता है, 6 member आपने पढ़ा है, conformational पढ़ा है कि 6 member chair and board form में rotate करता रहता है.
तो ये भी क्या होता है, अपने बॉन्ड एंगल को अप्रोक्सीमेटली 109 के तरफ टेंड कर लेता है। इसके वजह से किसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। सो इट विल ऑल्सो नॉट पार्टिसिपेट इन हाइड्रोजनेशन। तो कौन कौन से रिंग पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ओनली 3 मेंबर एंड 4 मेंबर। नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर दैट इज 13 एंड 14, इट इज 15 एंड इट इज 16। नाउ टेल मी व्हाट विल बी द प्रोडक्ट। नाउ फॉर दिस वन we have to use 2 mole of H2. Basically, mole is not given, it means it is available in excess. Since it is available in excess, so at first it will break the pi bond, then it will open the ring. Here again, the first step, what will happen? It will break the bond, it will break the pi bond, then it will break the chain. Ab dekho, yahan pe 2 product ban sakta hai. Main mark kar leta hun, this is 1, 2 and 3. So, if 1 and 2 bond between first and second carbon will break, then we will have the product, this one, and we break this one, it's gone like this, this and this. This could be the one product. क्या किया हमने, इस bond को break किया और एक H यहाँ पे लगा दिया और एक H यहाँ, sorry. We have making H here. One carbon is more. It should not be. This will be H. तो क्या हो गया, यहाँ पे एक H लग जाएगा और एक H कहाँ लग जाएगा, यहाँ पे कितने कार्बन है, 1, 2, 3, 4, 5. तो फर्स्ट प्रोडक्ट, इट विल बी द फर्स्ट प्रोडक्ट। दूसरा क्या हो सकता है, 2 and 3 का बॉन्ड ब्रेक कर जाए, मीन्स 2 and 3. When the bond between second and third will break, then this and this will be the product, 1, 2, 3, 4 and 5. तो यहाँ भी क्या हो गए, there will be one H will be available here and one H will be available here. तो these two product will fall. Now in this condition, what will happen? Just tell me how many product will it fall. If we see it, the two thing can be done. क्या यहाँ पे ring break करेगा क्या? No, ring will not break because it will be the 5, it is the 5 member ring. So since it is the 5 member ring, so only the pi bond will break. But the when pi bond will break, one time H will become above the plane and methyl will go to the down side. And in the another one, H will come above side and methyl will go down side and here H will be on the above side. तो क्या ये दोनों अलग अलग हैं या सेम मॉलिक्यूल्स हैं? तो देखो क्या है कि सभी जगह दो H हैं, एक H ऊपर एक H नीचे, यहाँ भी एक H ऊपर और एक H नीचे। तो अगर इसी मॉलिक्यूल्स को मैं रोटेट कर दूं, इस तरह से रोटेट कर दूं कि इस साइड को इस साइड लेकर के आ जाऊं, तो H नीचे और मिथाइल ऊपर, तो सेम चीज अपेयर हो जाएगा। तो कितने प्रोडक्ट बनेंगे यहाँ पे, देयर विल बी ओनली वन प्रोडक्ट विल फॉल। नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 17। चलो इस सवाल में बताओ कितने प्रोडक्ट बनेंगे। नाउ सी व्हाट कैन वी डू, वी विल राइट ऑल द पॉसिबल प्रोडक्ट। तो पहली बात क्या है कि हमारे पास, हमने इसको ऊपर लिया है और एच को नीचे लिया है, तो हम इसको लिख ले पहली चीज, और इसका एक कॉपी को भी मैं जनरेट कर देता हूं। अब देखो ये जो बॉन्ड है, ये बॉन्ड दो तरीके से ब्रेक कर सकता है कि फर्स्ट टाइम क्या हो जाए कि यहां पे H नीचे के साइड से लग जाए, मिथाइल को हमने ऊपर रखा और H हमारा क्या हो गया, डाउन साइड से आ गया। दूसरे में क्या हो सकता है कि हमारा H जो है दैट गोज टू द अबव साइड एंड मिथाइल विल गो टू द डाउन साइड। ये दो चीजें हैं। अब बताइए प्रोडक्ट कितने होंगे, यहाँ पे CH3 भी लिख लो, ज्यादा अच्छा लगेगा। तो बताओ कितने प्रोडक्ट बनेंगे। तो जनरली हम जो कंसिडर करते हैं, हम देखते हैं कि दिस इज अ कायरल सेंटर, दिस इज अ कायरल सेंटर, ये भी कायरल सेंटर है और ये, सॉरी दिस वन, बोथ आर द सेम थिंग। ओके,
this is a chiral center and this one is also a chiral center. There should be two chiral center na. There is two chiral center, so I am unsymmetrical, so it should be 2 k power n. But that is not correct. हमें यहाँ पे आइसोमर नहीं पूछा गया है, हमें प्रोडक्ट पूछा गया है. तो प्रोडक्ट निकालने के लिए हमें स्टीरियोजेनिक सेंटर एंड स्टीरियो सेंटर को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा. देखो ये जो सेंटर है दैट इज बीइंग स्टीरियोजेनिक, क्योंकि इसके अबाउट स्टीरियोकेमिस्ट्री चेंज कर रही है. बट दिस इज नॉट अ स्टीरियोजेनिक सेंटर. इसके अबाउट जो स्टीरियो आइसोमेरिज्म है वो फिक्स है. CH3 अबव है तो अबव ही है, यहाँ पे चेंज कर रहा है. बट इस सेंटर के अबाउट कोई भी चेंजेस अपीयर नहीं हो रहे हैं. तो अगर मैं मान के चलूँ तो इसका मैं अगर RNS निकालूँ तो दिस विल बी द फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज सॉरी एंटी क्लॉकवाइज इट विल बी S एंड इट विल बी ऑल्सो S. आप इसके लिए चेक करके देखूँ मैं तो दिस इज द फर्स्ट दिस इज सेकेंड दिस इज द फर्स्ट सेकेंड थर्ड क्लॉकवाइज इट इज R. और यहाँ पे देखा जाए तो ये नीचे साइड है. अब अप साइड लेकर के आ जाओ फर्स्ट सेकेंड थर्ड क्लॉक वाइज विल बी आर. सिंस हमने स्विच किया है तो क्या आ जाएगा एस आ जाएगा आर एंड एस. बट यहाँ पे दोनों क्या है एस एंड एस ही हैं. क्लियर है तो नाउ द प्रोडक्ट विल बी टू. तो अभी भी हमारे पास प्रोडक्ट क्या है दो ही है. इसको चार काउंट नहीं करना है. क्यों नहीं करना है क्योंकि ये सेंटर देखो इसके अबाउट कोई भी चेंजेस नहीं हो रहे हैं. इसके अबाउट स्टीरियो केमिस्ट्री जो है दैट इज फिक्स्ड. ये एस है तो एस ही रहेगा. रिएक्टेंट में भी ये एस है और प्रोडक्ट में भी ये एस ही है. चेंज किसके अबाउट कर रहा है इसके अबाउट. एक कंडीशन में ये आर बना रहा है और एक कंडीशन में ये एस बना रहा है. तो कितने प्रोडक्ट आ जाएंगे दो. इन दोनों का रिलेशन पूछा है तो क्या बताया जाएगा दैट इज डाई स्टीरियोमर. क्लियर है डाई स्टीरियोमर आ जाएगा. तो हाइड्रोजेनेशन कैटालिटिक हाइड्रोजेनेशन पे जितने सवाल हो सकते थे हमने कर लिया यहाँ पे. इज इट ओके ओके. अच्छा एक और सवाल रह गए हाइड्रोजेनेशन पे. बस एक सा सवाल ये वाला सवाल है कि देखो हमने क्या पोटेंशियल एनर्जी एंड मॉलिक्यूल्स का ग्राफ बना रखा है. तो अब देखिए इसका जो ये क्या बता रहा है. जब सिंगल बॉन्ड है तो इसके पास इसका जो पोटेंशियल एनर्जी है दैट इज दिस वन. हमने क्या कंसिडर किया है कि ये इसका क्या आ रहा है पोटेंशियल एनर्जी आ रहा है. ठीक है तो ये डबल बॉन्ड है किसमें कन्वर्ट कर रहा है. डबल बॉन्ड ब्रेक कर जा रहा है सैचुरेटेड में कन्वर्ट कर रहा है. मीन्स यहाँ पे क्या हो रहा है हाइड्रोजनेशन हो रहा है. और हमने क्या पढ़ा था अभी हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन. तो डेल्टा एच से हम लोग हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पे. क्लियर है दैट इज डेल्टा एच इज एंथैल्पी चेंज इन एंथैल्पी. तो चेंज इन एंथैल्पी हम लोग निकालते हैं. तो हम लोग कंसिडर कर रहे हैं कि यहाँ से यहाँ कन्वर्ट करने में ये एक्स किलो जूल एनर्जी रिलीज कर रहा है. एच ओ एच हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन बताया था अभी लास्ट क्लास में क्या होता है एनर्जी रिलीज होती है. जो हाइड्रोजनेशन के प्रोसेस में जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज किया जाता है दैट इज हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन. तो इसका हमने क्या माना एक्स माना. अब यहाँ पे देखो यहाँ से इसमें कन्वर्ट किया तो इसकी एनर्जी तो सेम है. तो यहाँ पे एक बॉन्ड था यहाँ पे क्या हो गया दो पाई बॉन्ड है. तो इसकी एनर्जी क्या हो जाएगी इस वाले के डबल. तो यहाँ पे हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कितना होगा इट विल बी 2x. क्लियर है. यहाँ पे क्या होना चाहिए इट शुड बी डेल्टा एच शुड बी 3x. पर देखो यहाँ पे 3x नहीं होता. जो एग्जैक्टली ये होना चाहिए इट शुड बी ये होना चाहिए मगर ये तो करेक्ट है ये होना चाहिए मगर ऐसा नहीं होता. क्यों नहीं होता क्योंकि यहाँ पे देखो क्या रेजोनेंस अवेलेबल है तीनों पाई के बीच में. हमें पता है कि रेजोनेंस में क्या होता है स्टेबिलिटी इंक्रीज करती है तो एनर्जी क्या होगी डिक्रीज करेगी. तो थियोरेटिकली क्या होना चाहिए था इतना होना चाहिए था. बट प्रैक्टिकल जब बातें करते हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ कुछ अमाउंट ऑफ एनर्जी जो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन है वो कम है. तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि ये और इन दोनों का डिफरेंस जो है दैट इज वाई. तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कितना होगा इसका इट विल बी 3x-y. क्लियर है. एक पाई बॉन्ड के लिए x, दो पाई बॉन्ड के लिए 2x, थ्री पाई बॉन्ड के लिए कितना होना चाहिए था इट शुड बी 3x. बट यहाँ पे रेजोनेंस नहीं था बट यहाँ पे रेजोनेंस है और रेजोनेंस से क्या होती है स्टेबिलिटी इंक्रीज करती है. तो स्टेबिलिटी जब इंक्रीज कर रही है तब हमें निकालना है कि जब स्टेबिलिटी इंक्रीज कर रहा है तो
तो अब इसका हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन कितना होता है? तो कहा गया कि थ्योरेटिकली तो थ्योरेटिकली इतना आना चाहिए था, बट प्रैक्टिकल में इतना नहीं आता, ये कम आता है। और कितना कम आता है? 3x माइनस वाई। तो ये जो y अमाउंट ऑफ एनर्जी है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? रेजोनेंस एनर्जी। क्लियर है? तो अगर आप यहाँ पे देखें तो रेजोनेंस एनर्जी क्या आएगा? रेजोनेंस एनर्जी क्या होगा? डेल्टा एच थ्योरेटिकल, क्या थ्योरेटिकल है ना, ये थ्योरेटिकल हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन है, माइनस डेल्टा एच प्रैक्टिकल, जो एक्सपेरिमेंटल, प्रैक्टिकल या एक्सपेरिमेंटल भी लिख सकते हैं। तो डेल्टा एच थ्योरेटिकल माइनस डेल्टा एच एक्सपेरिमेंटल विल गिव द रेजोनेंस एनर्जी। क्लियर है? मींस ये रेजोनेंस कर रहा है, तो ड्यू टू रेजोनेंस ये क्या करता है? सर्टेन अमाउंट ऑफ एनर्जी को रिलीज कर देता है, जो कि इसकी स्टेबिलिटी को इंक्रीज कर दे रहा है। उसी रिलीज्ड एनर्जी को हम लोग क्या कह रहे हैं? रेजोनेंस एनर्जी। कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं इसको? थ्योरेटिकल हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन माइनस एक्सपेरिमेंटल हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन। ये रेजोनेंस एनर्जी के टाइम हमने बोला था कि हम बताएंगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको नोट कर सकते हैं। इस टाइप के सवाल आप रेजोनेंस एनर्जी, जब रेजोनेंस पढ़ाता उस टाइम हमने जीओसी में ये सारे सवाल किए थे, इसको एक बार फिर से आप चाहे तो कर सकते हैं। क्लियर है? चलो आगे बढ़ा जाए फिर। नाउ वी विल स्टार्ट द नेक्स्ट रिएक्शन, दैट इज वुड्स रिएक्शन। तो देखो ये वुड्स रिएक्शन क्या है? बेसिकली अल्काइल हैलाइड को, जब हम लोग अल्काइल हैलाइड को सोडियम मेटल के साथ ड्राई इथर में, ड्राई इथर का मतलब क्या हो गया? इथर मॉलिक्यूल्स नॉट हैव एनी वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन कराते हैं, तो एक अल्केन का फॉर्मेशन होता है। क्लियर है? इसी को हम लोग ने क्या बोला? वुड्स रिएक्शन बोल रखा है। बेसिकली अगर शॉर्टकट में देखें तो क्या करेंगे हम लोग इस रिएक्शन में, बेसिकली हम क्या करते हैं कि ये जो पार्ट है हमारा, जो अल्काइल पार्ट छोड़कर जो पार्ट है, उससे मॉल रिएक्शन से कट करके अलग कर देते हैं, और बचे जो दो अल्काइल पार्ट है उसे आपस में अटैच कर देते हैं। तो ये हमारा क्या आ जाएगा? प्रोडक्ट आ जाएगा। क्लियर है? सेम चीज यहाँ पे देखो, मिथाइल लिया और सोडियम के साथ रिएक्शन कराया है, तो क्या हो रहा है? ये दोनों आपस में अटैच हो जाएंगे और ये पूरा मॉलिक्यूल्स क्या होगा? यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो ये पूरा मॉलिक्यूल्स यहाँ से रिमूव हो गया और ये दोनों आपस में अटैच होकर के अल्केन बना देता है। क्लियर है? तो अब मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं, तो देखिए वुड्स रिएक्शन के बेसिकली दो सजेस्टेड मैकेनिज्म है, एक फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, दूसरा आयनिक मैकेनिज्म। तो हम दोनों ही मैकेनिज्म को डील करेंगे, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, आप किसी से भी करेंगे तो चलेगा। मैं आप फ्री रेडिकल से करेंगे तो भी आपके सारे आंसर आएंगे, और आप आयनिक से करेंगे तो भी आपके सारे आंसर आएंगे, मगर वैलिड दोनों ही है। साइमल्टेनियसली दोनों ही रिएक्शन प्रोसीड करता रहता है। जब आप रिएक्शन कराएंगे तो दोनों ही रिएक्शन साइमल्टेनियसली प्रोसीड करेगा। कुछ टाइम फ्री रेडिकल डोमिनेट कर जाएगा आयनिक पे, तो कभी आयनिक डोमिनेट कर जाएगा फ्री रेडिकल पे। दैट विल डिपेंड ऑन द रेशियो ऑफ रिएक्टेंट, जो सोडियम है, जो हमारा अल्काइल हैलाइड है, इनके रेशियो पे बेसिकली वो डिपेंड करता है। तो अब आ जाओ रिएक्शन पे, आ जाओ रिएक्शन में क्या हो रहा है। तो मैकेनिज्म को देखेंगे तो मैकेनिज्म सजेस्ट दैट सोडियम मेटल, क्या है हमारा? सोडियम मेटल है, और मेटल हमें पता है जो फर्स्ट ग्रुप सेकेंड ग्रुप के मेटल हैं, दे हैव टेंडेंसी टू आयोनाइज, मींस इट हैव टेंडेंसी टू लूज देयर इलेक्ट्रॉन होता है। इसमें क्या टेंडेंसी होती है? दे हैव टेंडेंसी टू रिलीज देयर इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन रिलीज करने के बाद इसका ऑक्टेट क्या हो जाता है? कंप्लीट हो जाता है। इट विल अक्वायर इनर्ट गैस कॉन्फिगरेशन, सो इट विल बी स्टेबल। इसलिए क्या होते हैं, जितने भी हमारे फर्स्ट ग्रुप और सेकेंड ग्रुप के मेटल हैं, वो बेसिकली आयोनाइज करके कैटायन और कैटायनिक फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो सोडियम मेटल देखो, अब देखो इसको आयोनाइज करने के लिए जो इनिशियल इंट्रैक्शन होता है, इनिशियल एनर्जी होती है, वो कौन प्रोवाइड करेगा? तो बेसिकली जो हमारे पास यहाँ इथर है, इथर मॉलिक्यूल्स के बारे में हमने पढ़ रखा है, इथर इज दिस वन, तो बैंड स्ट्रक्चर होता है इसका, और ये क्या होता है हमारा? पोलर होता है, पोलर ऑप्रोटिक नहीं होता, बट पोलर होता है। क्लियर है? पोलर होता है। तो पोलरिटी की वजह से क्या होगा, ये सोडियम मेटल से इंट्रैक्शन करेगा, उस इंट्रैक्शन में जो एनर्जी रिलीज होगी वो क्या करेगा? सोडियम को आयनाइज करने में हेल्प करेगा। इज इट ओके? चलो अब क्या हो गया, सोडियम को जैसे आयनाइज किया तो हमारे पास क्या आ गए? दो इलेक्ट्रॉन आ गए। अब देखिए यहाँ पे जो हमारे पास अल्काइल हैलाइड है, तो R
आर का मतलब कार्बन, यहाँ पे क्या होगा, एक कार्बन होगा, और यहाँ पे एक्स इज हेलोजन, हेलोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन अल्काइल कार्बन, तो ये अगर ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो यहाँ पे क्या आएगा प्लस डेल, और यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस डेल। तो सोडियम मेटल ने क्या किया है, ऑलरेडी दो इलेक्ट्रॉन दे दिया यहाँ पे, तो मैं ना यहाँ पे इसको हटा करके इलेक्ट्रॉन लिख लो, टू इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन सप्लाई किया, तो एक आर एक्स जो है वो क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसके पास चला गया, तो ये क्या करेगा अपना इलेक्ट्रॉन लेकर के रिमूव हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बन जाएगा आर डॉट एन एक्स माइनस बन जाएगा, तो वही यहाँ पे फॉर्म किया है। अब अगर कंटेनर में रिएक्शन हो रहा है तो क्या होंगे, एक आर डॉट यहाँ पे, एक आर डॉट यहाँ पे, तो ऐसे अनफाइनाइट इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेडिकल्स अवेलेबल होंगे, तब ये दोनों आपस में कोलाइड करेगा तो क्या होगा सिंगल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जा रहा है अल्केन का फॉर्मेशन हो जा रहा है। तो क्या बताया, सबसे पहले सोडियम मेटल आयनाइज हुआ, किसके वजह से आयनाइज हुआ, दैट इज ड्यू टू ड्राई सॉल्वेंट की वजह से, ये सॉल्वेंट इंटरेक्ट किया और इसको आयनाइज किया, आयनाइजेशन से क्या हुआ वी गेट इलेक्ट्रॉन, नाउ दिस इलेक्ट्रॉन विल कंपेल दिस अल्काइल ग्रुप टू रिमूव देयर एक्स माइनस, तो एक्स माइनस वैसे भी क्या चाह रहा था यहां से रिमूव होना चाह रहा था, जैसे ही इलेक्ट्रॉन मिले इसको, जैसे ही कार्बन को इलेक्ट्रॉन मिला, कार्बन ने क्या किया इसको रिमूव किया और क्या बना लिया फ्री रेडिकल। अब क्या होंगे नंबर ऑफ फ्री रेडिकल आपस में अवेलेबल होंगे, तो ये दोनों क्या होंगे आपस में रिएक्ट करके अल्केन का फॉर्मेशन कर लेंगे, दैट इज द फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। अब आयनिक मैकेनिज्म में देखो, तो आयनिक मैकेनिज्म क्या सजेस्ट करता है कि दो इलेक्ट्रॉन है हमारे पास, जो दो इलेक्ट्रॉन है सबसे पहले हमने आयनाइज किया, ये दो इलेक्ट्रॉन है वो एक ही कार्बन को सप्लाई कर रहा है, तो जैसे ही दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आएंगे ये क्या होगा यहाँ से रिमूव हो जाएगा, तो आर माइनस और एक्स माइनस बन सकता है। नाउ आर माइनस इट विल बिहेव लाइक अ न्यूक्लियोफाइल, नाउ इट विल सप्लाई देयर चार डेंसिटी टू दिस कार्बन, क्योंकि ये क्या है प्लस डेल इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट है, और फिर ये क्या होगा यहाँ से रिमूव हो जाएगा, तो फिर से हमें क्या मिल गया आर एन आर अल्केन का फॉर्मेशन हो गया, और साथ ही साथ क्या मिल रहा हमें एक्स माइनस यहाँ से रिमूव हो जा रहा है, क्लियर है एक्स माइनस क्या हो रहा है यहाँ से रिमूव हो जा रहा है, और एक्स माइनस और क्या है दो सोडियम और दो एक्स माइनस आपस में अटैच करके एन ए एक्स या एन ए सी एल एन ए बी आर का फॉर्मेशन कर दे। नाउ कुछ पॉइंट्स हैं उसको देख लीजिए, वुड्स रिएक्शन इज यूज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ सिमेट्रिकल एंड इवन नंबर ऑफ अल्केन, इसको समझना थोड़ा इंपॉर्टेंट है। सिमेट्रिकल का मतलब क्या हो गया कि देखो यहाँ पे एक आर था और दूसरे आर से कंबाइन किया, आर डॉट आर क्या मिल गया हमारे पास आर एन आर, ये क्या होगा सिमेट्रिकल, मतलब एक तरह का स्ट्रक्चर इधर है और एक तरह का स्ट्रक्चर इधर है, ये दोनों क्या होंगे आपस में अटैच हो जाएंगे, क्लियर है, तो क्या मिलेगी हमें सिमेट्रिकल प्रोडक्ट मिलेगा। इवन नंबर ऑफ अल्केन दैट इज मेजर प्रोडक्ट, इवन नंबर वाला क्या होता है हमेशा मेजर प्रोडक्ट होता है, अगर मैंने यहाँ पे एक कार्बन लिया सी एच थ्री लिया होता तो क्या मिलता मेरे को सी एच थ्री एंड सी एच थ्री इवन नंबर, अगर मैं यहाँ पे दो कार्बन लेता सी टू एच फाइव तो क्या मिलता मेरे को सी टू एच फाइव एंड सी टू एच फाइव मतलब इवन नंबर, आप तीन कार्बन का भी लेते तो क्या मिलता आपको तीन कार्बन लिया तो हमें क्या मिलेंगे एक दो तीन चार पांच छह, छह कार्बन मिल जाएंगे दैट इज आल्सो इवन नंबर, क्लियर है। तो वुड्स रिएक्शन में जो प्रोडक्ट बनता है दैट इज सिमेट्रिकल एंड इवन नंबर कार्बन, तो जो प्रोडक्ट होगा दैट विल कंटेन इवन नंबर ऑफ कार्बन, बेसिकली मेजर प्रोडक्ट में इवन नंबर कार्बन होगा बट इट मस्ट बी सिमेट्रिकल, सो क्या होना पड़ेगा सिमेट्रिकल ही होता है, क्लियर है। तो जो वुड्स रिएक्शन का हमारा मेजर प्रोडक्ट है दैट विल कंटेन इवन नंबर ऑफ कार्बन एंड इट विल बी सिमेट्रिकल, ये दो चीजें यहां पे ध्यान रखेंगे। एंड द सेकेंड पॉइंट इज थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड डू नॉट अंडरगोज वुड्स रिएक्शन, थ्री डिग्री में वुड्स रिएक्शन पॉसिबल नहीं हो पाता, क्यों नहीं हो पाता क्योंकि अगर हमने फ्री रेडिकल यहां पे बना दिया तो ऑलरेडी फ्री रेडिकल बन गया, बट अब ये फ्री रेडिकल जब दूसरे कार्बन फ्री रेडिकल से सॉरी दूसरे थ्री रेडिकल से रिएक्ट करने चलेगा तो यहां पे रिएक्शन क्या हो जाता है काफी डिफिकल्ट हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों जब करीब आएंगे तभी सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन हो सकता है, बट ये दोनों करीब नहीं आ सकते
इस वाले में तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, पार्ट देख लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। क्या बताया था इस वाले में कि इलेक्ट्रॉन आया इसके पास तो ये डॉट बनाया और एक्स माइनस रिमूव हो गया। कंटेनर है, कंटेनर में क्या हो गए, डॉट या टू आर डॉट लिखा है ना, तो यहाँ पे बहुत सारे आर डॉट होंगे तो आपस में कोलाइड करके ये आर एन आर का फॉर्मेशन कर देगा, वही चीज बताया था। चलो यहाँ पे आकर के देखिए, यहाँ पे क्या बताया कि हमने क्या बताया 3 डिग्री में, कि 3 डिग्री में यहाँ पे फ्री रेडिकल बन जाएगा और यहाँ पे फ्री रेडिकल बन जाएगा, दो फ्री रेडिकल। ये जो फ्री रेडिकल है इसके पास स्टेरिक हिंड्रेंस काफी ज्यादा है, सिग्मा बॉन्ड तो तब बनेगा ना जब दोनों करीब आएंगे, मगर इस स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से ये दोनों एक दूसरे के क्लोज आ ही नहीं सकते, तो इसलिए सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन यहाँ पे क्या हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है। दैट्स व्हाट वी कॉल तो 3 डिग्री अल्कोहलाइड डू नॉट अंडरगोस वुड्स रिएक्शन। ये जो वुड्स रिएक्शन देता है, रिएक्शन ये देगा मगर उसका प्रोडक्ट थोड़ा डिफरेंट होता है, दैट विल गिव CH3 एंड सी डबल बॉन्ड CH2 अल्कीन फॉर्म करता है। वो हम देखेंगे कैसे अल्कीन का फॉर्मेशन होता है, यहां तक में कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। क्या बताया है कि ये सिमेट्रिकल और इवन नंबर ऑफ अल्कीन देता है जो कि बेसिकली मेजर प्रोडक्ट होता है। चलो नेक्स्ट पे चलो, व्हाई ड्राई इथर इज यूज्ड, तो कुछ सवाल है इस मैकेनिज्म पे बेस्ड, कुछ सवाल है। तो पहला सवाल क्या है, व्हाई ड्राई इथर इज यूज्ड एज अ सॉल्वेंट। तो पहली बात देखो, जो ड्राई इथर है दैट इज पोलर सॉल्वेंट। पोलर सॉल्वेंट की हमें आवश्यकता क्यों है, क्योंकि हमारे पास अल्काइल हैलाइड है तो इससे पोलराइज करना पड़ेगा तभी इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट हो सकता है। दूसरा, सोडियम मेटल को क्या करना है, आयोनाइज करना है, तो ये दो चीजें हैं तो इसलिए हमने पोलर सॉल्वेंट को यहाँ पे इंड्यूस किया है। दूसरी बात, ड्राई ही क्यों लिया, ड्राई ही क्यों लिया, अगर मैं H2O लेता तो ये H2O क्या कर जाता, ये H2O सोडियम से रिएक्ट करके हमें क्या फॉर्म कर देता, यहाँ पे ये वाटर मॉलिक्यूल्स H2 मॉलिक्यूल्स को रिलीज कर देता। क्लियर है, ये सोडियम मेटल से रिएक्ट करता और H2 मॉलिक्यूल्स क्या हो जाते, यहाँ से रिलीज कर जाते, तो क्या होता है ऐसे कंडीशन में, वाटर ही मेटल से रिएक्ट कर लेता, क्योंकि जो हमारा ये है इथर है दैट इज लेस रिएक्टिव देन वाटर, ये वाटर से क्या होगा, लेस रिएक्टिव हो जाएगा टुवर्ड्स मेटल, मेटल के मेटल से रिएक्टिविटी कंपेयर करेंगे तो वाटर इज मोर रिएक्टिव देन इथर, क्योंकि इसके पास क्या होता है एसिडिक एच, ये इलेक्ट्रॉन देगा एसिडिक एच को डॉट बनाएगा, दो एच डॉट आपस में कंबाइन करके H2 रिलीज कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, फाइंड द प्रोडक्ट। अब इस वाले सवाल में प्रोडक्ट ढूंढने हैं, तो देखो कितने प्रोडक्ट बनेंगे, तो मैं इस सवाल को खुद सॉल्व करके बताता हूँ, देखो कितने प्रोडक्ट बन रहे हैं। तो पहली बात हमने बोला कि ये आपस में कंबाइन कर सकते हैं क्योंकि एक ही मॉलिक्यूल्स नहीं है ना, इसके भी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे। एवोगाड्रो नंबर अगर एक मोल भी लिया तो एवोगाड्रो नंबर ऑफ मिथाइल हैलाइड होंगे और यहाँ पे भी एवोगाड्रो नंबर ऑफ इथाइल हैलाइड, तो जो पॉसिबिलिटीज है दैट विल CH3 एंड CH3। आप देख लो मैकेनिज्म ही देख लो, ये क्या करेगा, ये हमारा CH3 डॉट बना देगा, ये हमारा C2H5 डॉट बना लेगा। अब ये CH3 अगर मैंने कंटेनर लिया तो कंटेनर में अगर मैं CH3 को इधर रखता हूँ तो CH3 कितने हैं, इनफाइनाइट बहुत सारे मॉलिक्यूल्स अवेलेबल है ना, एवोगाड्रो नंबर के नंबर में ये अवेलेबल होंगे। उसी तरह इथाइल भी क्या होगा, ये भी एवोगाड्रो नंबर में अवेलेबल होंगे, होगा या नहीं होगा। तो अगर ये दोनों एवोगाड्रो नंबर में अवेलेबल हैं तो इसका मतलब क्या हो जा रहा है कि ये आपस में भी तो रिएक्ट कर सकते हैं ना, और ये भी आपस में रिएक्ट कर सकता है और ये एक दूसरे से भी रिएक्ट कर सकते हैं, तो दोनों ही कंडीशन है ना कि मिथाइल मिथाइल से रिएक्ट कर जाए, मिथाइल मिथाइल से रिएक्ट कर जाए, दूसरा क्या कह सकते हैं मिथाइल इथाइल से रिएक्ट कर जाए, तीसरा क्या हो सकता है इथाइल इथाइल से रिएक्ट कर जाए, चौथा क्या हो सकता है इथाइल मिथाइल से रिएक्ट कर जाए, तो इथाइल मिथाइल या मिथाइल इथाइल से रिएक्ट करे तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, सेम ही बनेगा। तो हमने क्या लिखा, दो मिथाइल आपस में कोलाइड किए तो ये बना, दूसरा क्या बन सकता है दो इथाइल आपस में कोलाइड कर ले तो ये बन जाएगा, और अगर एक मिथाइल और एक इथाइल आपस में कोलाइड कर ले तो ये बन जाएगा। तो कितने प्रोडक्ट बने हमारे पास, वी हैव 3 पॉसिबल प्रोडक्ट। नाउ द क्वेश्चन इज विच वन विल बी द मेजर प्रोडक्ट, ये बताओ कौन सा मेजर प्रोडक्ट होगा इन सभी में। तो मेजर प्रोडक्ट में अभी अभी जस्ट क्या बताया है, सिमेट्रिकल
सिमेट्रिकल एंड इवन नंबर ऑफ अल्केन। तो देखिए यहाँ पे सिमेट्रिकल और इवन नंबर ऑफ अल्केन कौन है, दिस इज सिमेट्रिकल, दिस वन इज द सिमेट्रिकल एंड इवन नंबर ऑफ अल्केन। तो यही मेजर में क्यों होता है, इस सवाल का आंसर देखो यहां से आता है। तो अगर दो अलग अलग अल्केन है तो जैसे ही नंबर ऑफ कार्बन मॉलिक्यूल, जैसे ही मॉलिक्यूल्स चेंज करेंगे उनकी फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज भी चेंज करती है। तो केमिकल प्रॉपर्टीज के लिए तो फ्री रेडिकल दोनों ही क्रिएट करेगा, बट अगर फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो दोनों की डेंसिटी क्या होगी, डिफरेंट होगी, अलग अलग डेंसिटी होगी। तो जो मिथाइल होंगे वो एक साइड में होगा और इथाइल क्या होगा, एक साइड होगा, होगा या नहीं। तो जब भी आप रिएक्शन कराएंगे तो दोनों के बीच में एक बाउंड्री लाइन होगा कि इसके ऊपर ज्यादातर मिथाइल और इसके नीचे ज्यादातर इथाइल। आपस में मिक्स भी करेंगे, डिफ्यूज भी करेंगे, इफ्यूजन एंड डिफ्यूजन भी पॉसिबल है, ऐसा नहीं है, करेंगे, है ना, उस टाइप की भी चीजें पॉसिबल है। मगर जब भी आप इथाइल डालेंगे तो इथाइल मॉलिक्यूल्स के आसपास ज्यादातर इथाइल मॉलिक्यूल होंगे और मिथाइल के आसपास ज्यादातर मिथाइल मॉलिक्यूल होंगे। तो मिथाइल का मिथाइल से कोलाइड करने की प्रोबेबिलिटी और इथाइल का इथाइल से कोलाइड करने की प्रोबेबिलिटी इथाइल मिथाइल के कोलाइड करने की प्रोबेबिलिटी से ज्यादा है। क्यों ज्यादा है, क्योंकि इथाइल के आसपास जो मिथाइल है उसके आसपास ज्यादातर क्या होंगे, मिथाइल होंगे। तो ज्यादातर मिथाइल से कोलाइड करेगा और इथाइल के आसपास भी क्या होंगे, ज्यादातर इथाइल होंगे, तो इथाइल से कोलाइड करेगा। जो बाउंड्री लाइन है इन दोनों के बीच का, जो यहाँ बाउंड्री लाइन है, इस बाउंड्री लाइन के पास दोनों ही अवेलेबल होंगे, इथाइल और मिथाइल। तो ये दोनों भी आपस में कोलाइड करेंगे, मगर कहाँ, बाउंड्री लाइन के आसपास। क्लियर है। तो इस कोलिजन की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, कम होती है, और इस कोलिजन के रिस्पेक्ट में तो क्या हो जाता है, ये दोनों हमारा क्या हो जाएगा, मेजर प्रोडक्ट हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, हमारा माइनर प्रोडक्ट हो जाएगा। क्लियर है, इस चीज को आप याद रखेंगे। ओके, इट्स ऑलरेडी 4:46 मीन्स का लेक्चर हो चुका है। नाउ वी हैव टू सॉल्व वन मोर क्वेश्चन। ओके, यू कैन ट्राई दिस वन, यू कैन ट्राई दिस वन, देन आई विल सॉल्व दिस क्वेश्चन इन द नेक्स्ट क्लास। ओके, थैंक यू।